लोहावट में आज भयंकर ओले गिरे। ये देखो इस तरह ज़मीन पे इकट्ठे हो गए। अभी थोड़ी थोड़ी बरसात चालू हुई है, बट ओले तो बड़े भयंकर ही बंद होकर वापस गिरने शुरू हो गए। भयंकर ओले, ये देखो जी, ये आप सोचेंगे नमक गिराया, नमक नहीं है, ये ओले हैं, भयंकर ओले। अभी वापस शुरू हो गए। देखो ये बड़ी भयंकर तेजी से ओले, बारिश के साथ ओले। णनगर में अभी बारिश हो रही है, बारिश के साथ ओले गिर रहे हैं। ताज़ा अपडेट। गर्मी से कुछ राहत मिली है लोगों को।